जंगल में सुबह सुबह शुरू हुई थी ये कहानी। मोटा हाथी झूमता हुआ चला रहा था अपनी रवानी। चलते चलते रुक गया, देख रहा था हर दिशा। शेरों की गुफा के आगे आ गई थी मुश्किल बड़ी सा। अरे फंस गया मैं ओ दोस्तों, कोई तो आओ जरा। सूंड उठाकर चिल्लाया, इधर आ बचा ले आ। पहला हाथी दौड़ कर बोला, भाई मैं आया मदद को। डर मत जाना मोटे भाई, साथ खड़ा हूँ तेरे सोबत को। दूसरा हाथी हंसता आया, मैं भी हूँ तेरे साथ। दोनों बोले मिलकर देंगे तुझको आज नई राहत। तीसरा हाथी ताल बजाकर मजे से गाता आया। तीनों बोले साथ हमारे, कोई डर भी नहीं भाया। चौथा हाथी ताकत वाला पहाड़ी से आया कूद। चारों बोले मिलकर देंगे दोस्ती वाली खूब। पांचवा हाथी सबसे बड़ा बोला, मैं भी आया। अब पांचों की टोली ने हौसला खूब बढ़ाया। चलो लगाए जोर सब मिलकर मोटे भाई को बचाए। धक्का दो, 1 2 3, अब कोई पीछे न जाए। शेरों की परछाइयां डर कर गुफा में पीछे हो जात। मोटा हाथी धीरे धीरे आजादी की सांसें पाता। अरे धन्यवाद मेरे दोस्तों, तुम सबसे अच्छे हो। पांचों हाथी खुशी से बोले, दोस्ती दिल में रहती। हाँ, नाच उठा सारा जंगल, हाथियों की टोली संग। सूंड पकड़ कर सब बोले, दोस्ती का ये रंग। लाइन बना कर चलते हाथी, खुशियों का है समंदर। जंगल चमका रोशन होकर, दोस्ती बनी थी वंडर। सब साथ में करने लगे डांसिंग वाला अंदाज। ऊंची सूंड उठाकर बोले, जीत गई दोस्ती आज। चल पड़े सब जंगल पथ पर, प्यार की सीख लिए। इधर आ गूंज उठा, दोस्ती की जीत लिए। नानी बोली, आजा बिटिया कहानी आज नहीं सुनाऊं। हंसते हंसते बाहें फैला कर गोदी में तुझे मैं बिठलाऊं। बिटिया दौड़ी पायल झनझन, आँखों में चमक दिखाती। नानी मेरी जल्दी बोलो, कौन सी कहानी आज सुनाती। नानी ने किताब खोली, रंग बिरंगा पन्ना चमका। बिटिया बोली, वाह नानी ये तो जादू जैसा दमका। उसी समय एक नीला पंछी आंगन में आ गिरा। धीरे पंख चमक के आंखें प्यारी, जैसे दीप जले अंधेरे। पंछी बोला, देखो मेरा नाच, तो घूम घूम कर नाच दिखाया। बिटिया हंसी, नानी ताली, घर में खुशियों ने रंग जमाया। फिर नानी ने हाथ उठाया और पन्ना चमकने लगा। घूमते घूमते वो कमरा कहानी की दुनिया बनने लगा। आ गए वो
नदी किनारे पानी चमके जैसे सपना, पेड़ हिले हवा मुस्काए, रंगों का था गहरा अपना। पेड़ के नीचे आई गिलहरी, फलों से भरा एक थैला, प्यारी नजर नरम सी बोली, मिल बांटेंगे यही है सवेर। उसने फल आगे बढ़ाया जैसे कह रही हो लो खाना। बिटिया बोली, नानी देखो दोस्ती का ये सही बहाना। ऊपर से पंछी फिर आया, पंखों में चमक समाई, गिलहरी संग खेलने को हवा में रस रस छाई। नानी बोली, देखो बिटिया कहानी ऐसे बनती है। दिल में जब हो प्यार सच्चा तो जादू खुद ही छनती है। नानी ने जब हाथ फैलाया, चमकी रोशनी की लहरें, पंछी गिलहरी तैरे उसमें जैसे बादल छूले पहरे। बिटिया बोली, वाह नानी तुम तो जादूगर जैसी हो। नानी हंसकर बोली, धीरे बस प्यार से सब वैसे हो। धीरे धीरे रोशनी उतरी, कहानी ने पर लिया मोड़। पन्ने बंद हुए, चमक बिखेर कर घर में लौट आया हर मोड़। बिटिया ने गले लगाया नानी को कसकर सीना, बोली, कल भी ऐसी कहानी प्लीज नानी सुनाना मीठा। नानी बिटिया साथ जो हो, कहानी बन जाए सपना। नानी बिटिया प्यार भरा, हर पल हो नया अपना। एक समय की बात है, एक छोटे रंग बिरंगे गांव में एक चंचल हरा तोता रहा करता था। उसका नाम था मिट्ठू। मिट्ठू हर सुबह पेड़ की ऊंची टहनी पर बैठकर गांव को देखता और अपनी मीठी आवाज से सबको खुश कर देता। इसी गांव में एक सफेद नर्म फुर्तीली बिल्ली रहती थी। उसका नाम था सोनू। सब सोचते थे कि बिल्ली और तोता कभी दोस्त नहीं बन सकते, लेकिन सोनू अलग थी। वो बहुत नेक दिल थी। एक दिन मिट्ठू बहुत दूर उड़कर थक गया और एक दीवार पर आकर बैठ गया। तभी धीरे धीरे सोनू उसके पास आई और बोली, डर मत मिट्ठू, मैं तुम्हें कुछ नहीं करूंगी। क्या हुआ, तुम थके हुए लग रहे हो। मिट्ठू हैरान रह गया। पहली बार किसी बिल्ली ने उससे इतनी प्यारी बात कही थी। सोनू ने कहा, आओ मेरे घर की छत पर आराम कर लो, वहां कोई नहीं आएगा। धीरे धीरे दोनों की दोस्ती बढ़ने लगी। कभी साथ में खाना बांटते, कभी बातें करते, कभी खेलते। पूरा गांव देखकर दंग रह गया, क्योंकि ये एक अनोखी दोस्ती थी। एक दिन अचानक सोनू के पास एक सांप आ गया। सोनू डर गई और पीछे हट गई। पेड़ पर बैठा मिट्ठू जोर से चिल्लाने लगा, सांप सांप, कोई मदद करो। गांव वाले दौड़े चले आए और सोनू को बचा लिया। उस दिन से सबने स्वीकार किया कि सच्ची दोस्ती रूप, रंग या जानवर देखकर नहीं होती, दिल देखकर होती है। मिट्ठू और सोनू की दोस्ती पूरे गांव की सबसे प्यारी कहानी बन गई। एक सुनहरी सुबह सूरज की किरणें जंगल के पेड़ों के बीच से छन कर आ रही थी। आज जंगल में एक बड़ा उत्सव था, जंगल रेस। लाल रंग का बड़ा बैनर हवा में लहरा रहा था। उसके नीचे सबसे पहले पहुंच गया शरारती बंदर मोंटी। वह एक डाली से दूसरी डाली पर झूलते हुए चिल्लाया, सब लोग आ जाओ, रेस शुरू होने वाली है। थोड़ी ही देर में दो नन्हे प्यारे हिरन टिंकू और पिंकी उछलते कूदते आए। उनकी आंखों में चमक थी। हम तो पूरी तैयारी करके आए हैं, पिंकी बोली। झाड़ियों के पीछे से आता है हंसमुख खरगोश चिक्कू। वह हंसते हुए बोला, अरे भाई, स्पीड की बात हो और चिक्कू ना आए, ये तो हो ही नहीं सकता। और तभी भारी कदमों के साथ आया नीला, गोल मटोल और प्यारा हाथी गोलू। सब उसे देखकर मुस्कुरा दिए। गोलू बोला, मैं धीमा हूं पर कोशिश हमेशा करता हूं। सीटी बजी और रेस शुरू। खरगोश चिक्कू बिजली की तरह आगे निकला। हिरन पेड़ों के बीच से फुर्ती से दौड़ रहे थे, लेकिन गोलू, वो धीरे धीरे मुस्कुराते हुए आगे बढ़ रहा था। रास्ते में जब पिंकी का पैर फिसला
तो गोलू ने तुरंत उसे सहारा दिया। जब एक छोटे पक्षी का घोंसला गिरा तो गोलू ने उसे अपनी सूंड से उठाकर सुरक्षित पेड़ पर रख दिया। वो शायद रेस में पीछे रह गया, लेकिन जंगल के सब जानवर उसकी दया देखकर खुश थे। फिनिश लाइन के पास सबसे पहले पहुंचे हिरन टिंकू और पिंकी। चिक्कू दूसरे नंबर पर और मोंटी मजेदार कूद के साथ तीसरे पर। लेकिन असली खुशी तब हुई जब गोलू पहुंच गया। सबने तालियां बजाईं। गोलू, गोलू, गोलू। अरे, रेस के जज ने कहा, आज का विजेता तो टिंकू है, लेकिन आज का हीरो है हमारा प्यारा गोलू, जिसने सबसे ज्यादा मदद की। गोलू थोड़ी शर्माते हुए मुस्कुराया और पूरा जंगल खुशी से झूम उठा।